भाई आपका ड्राइवर रोड किंग ड्राइवर 786 वाला बोल रहा है, यूट्यूब चैनल वाला, कि अहमदाबाद गुजरात से जितनी गाड़ियां आ रही हैं थोड़ा आराम से आए। इधर फुल ट्रैफिक है, मीरा रोड जाने के लिए और थाना जाने के लिए दोनों साइड में फुल ट्रैफिक लगा हुआ है, तो ट्रैफिक देख के ही आए। बड़ी गाड़ी वाले के लिए खास सूचित किया जा रहा है।